क्या आपने कभी सोचा है कि अगर 4 अलग अलग पावरफुल छिपकली को सामानों के साथ मिलाकर एक नया छिपकली बनाया जाए तो वे कितने खतरनाक दिखेंगे? चलिए देखते हैं। नंबर 1, अगर एक छिपकली को गोल्ड के साथ मिला दिया जाए तो ऐसा भयानक छिपकली बनेगा। नंबर 2, अगर एक छिपकली को बिल्डिंग ब्लॉकों के साथ मिला दिया जाए तो ऐसा खतरनाक छिपकली बनेगा। नंबर 3, अगर एक छिपकली को धागे के साथ मिला दिया जाए तो ऐसा भयानक छिपकली बनेगा। नंबर 4, अगर मगरमच्छ को बबल के साथ मिला दिया जाए तो ऐसा खतरनाक मगरमच्छ बनेगा। उससे पहले पैसों से ज्यादा माँ को प्यार करने वाले वीडियो को